बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप सबके साथ बहुत ही अच्छी रेमेडी शेयर कर रही हूँ जो कि गला खराब ज़ुकाम, जैसा कि आजकल सर्दी का मौसम है तो इसमें बहुत ही शिद्दत से ज़ुकाम गला खराब जिसकी वजह से बुखार भी अक्सर हो जाता है। तो इससे पहले गला खराब ज़ुकाम के लिए हम कोई ना कोई ऐसी रेमेडी बना के रख लेना, तो इस बुखार से भी निजात। और जैसे कि ज़्यादा हालत ख़राब हो जाती है बुखार में, और इस मौसम में तो वैसे भी जो वबा फैली हुई उसकी वजह से बहुत ही गला ख़राब हो रहा है। हर एक का, हर दूसरे बंदे का गला ख़राब है, ज़ुकाम है, गले में ख़राशें हैं। तो इसके लिए ये बहुत ही अच्छी रेमेडी है। इसमें मैं लौंग का इस्तेमाल करूँगी, इसके भी बहुत बेनिफिट हैं। और इसमें मैं काली मिर्च का भी इस्तेमाल करूँगी, उसके भी बहुत सारे फ़ायदे हैं जो कि गले से रिलेटेड है सारे। तो ये रेमेडी को ज़रूर पूरी वीडियो देखनी है और बहुत ही फ़ायदेमंद ये रेमेडी है। जैसा कि ये नज़र आ रहा है, इसमें सेब का मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। सेब ज़ाया नहीं होगा, ये भी खाने के काबिल है। बाद में जब रेमेडी तैयार होगी तो ये पूरी वीडियो देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये कितनी फ़ायदेमंद रेमेडी है। ज़रूर ट्राई करनी है कि ये हमारे लिए 100 बीमारियां ख़त्म करने वाली, आप समझो कि ये रेमेडी बनेगी। तो ये शुरू करती हूँ मैं अपनी रेमेडी। मैंने लिए हैं 1 टेबलस्पून लौंग, फुल भर के ले लिए, जितने भी लगे आप। एक बड़ा सेब ले लो या दरमियाना ले लो। मैंने मीडियम सेब लिया है, रेड कलर का ले लिया। आप ग्रीन है तो आप ग्रीन भी ले सकते हो। तो एक सेब लेके मैंने इसमें ये सारे जो लौंग है ना, बड़े वाले, आप फुल डंडियों वाले लौंग लें जिनके ऊपर टोपी लगी हो, ऊपर अलग से टोपी नजर आती है। तो इस तरह मैं पूरी लाइन में ये मैंने लगा के पूरा सेब को भर देना है, जितने भी इसमें लौंग लगे। फिलहाल 1 टेबल स्पून के करीब मेरे पास 1 टेबल स्पून लौंग है। तो मैं ये सारे इसमें लाइन से तरतीब से लगा लगा के पूरा तो आपको दिखाती हूँ। लौंग में बहुत सारे फ़ायदे ऐसे हैं कि जो गले की खराश भी इसमें ख़त्म होती है, नज़ला ज़ुकाम। वैसे भी ये जैसे दाढ़ में दर्द है तो वो रख लें, सिर्फ लौंग ही इसका पीस के या साबुत रख लो तो इसका इतना असर जाता है कि दर्द भी ख़त्म होती है। तो ये मैंने सारे इसमें लगा दिए हैं। तो जो ये रेमेडी है लौंग, इसमें भी बहुत फ़ायदेमंद होंगे। कैंसर के भी इसमें अमराज जो होते हैं उससे भी ये ख़त्म होते हैं लौंग से। अगर बीपी लो है तो ये वाली जो रेमेडी मैं तैयार करके दिखाऊंगी उसमें भी बहुत फ़ायदेमंद है। अब ये लौंग मैंने सारे लगा के इसे मैंने एक अलग इसमें रखना है, ओंस में रखना है। ये टोकरी में रख के वैसे बता रही हूँ आपको। ये टोटल लग चुके हैं लौंग इसमें। तो इसे मैंने ओस में रखना है रात के टाइम 7 बजे। आप टाइम देख लो, रख लो इसे। कपड़े में लपेट के बांध के, किसी रस्सी जैसे लटकी होती कपड़ा, हम जैसे लटकाते हैं ना जिस रस्सी पे, उसमें कपड़े से बांध के ना आप ऐसे सीधा करके लटका दो। इस तरह भी हो सकता है। मैं ये बोल ले रही हूँ, बोल में रख के ऊपर से जो छन्नी आपको दिखाने, छोटी सी बास्केट है मेरे पास, ये मैं ऊपर ढक के, तो ऊपर कोई वजन रख दो आप हल्का सा, जिससे कोई जानवर हटा ना सके, बिल्ली वगैरह, तो आप उसमें रख दो रात के टाइम। उसमें सुबह से उठा लें आप। उसके बाद आप इसे फ्रिज में रख लो। फ्रिज में रखने के बाद 2 से 3 दिन आप इस तरह उसमें रखते रहो, सेब रहेगा वैसे रहेगा। इस तरह मैंने करके ये आपको दिखा रही हूँ कि मैंने इस तरह रखा है इसे 2 से 3 दिन। और साथ साथ मैं फ्रिज में भी रखती रही हूँ, रात को ऊपर रखा छत पे और उसके बाद फ्रिज में। और ये तीसरे दिन में आप सबको दिखा रही हूँ कि ये इसकी जो शेप है ना, इसकी शक्ल है सेब की, बिल्कुल वैसी है, खराब नहीं हुई। और ये सेब अब इसमें सारा जो इसमें सेब में जो चाहिए थे ना, इसमें जो बेनिफिट, वो सारे लौंग में आ चुके हैं। और ये सारा एक एक करके मैं इसे लौंग को निकाल के प्याली में डाल दूंगी। और ये जो सेब होगा फिर ये खाने के काबिल होगा, धोने की जरूरत नहीं, क्योंकि साफ तरीके से पहले मैंने धो लिया था, अच्छा सा धो के फिर मैंने लौंग लगाए थे। अब इसे काट लें। जो मरीज है जिसका गला खराब है, जुकाम है, घर में 2 बंदों को अगर गला खराब है, जुकाम है, तो आप 2 हिस्सों में काट के एक हिस्सा एक को खिला दो, एक को एक। और ये हर दूसरे तीसरे दिन ये इस तरह करके, जिससे ज्यादा शिद्दत होती है ना खांसी की, तो वो खिला सकती हो। हफ्ते में 2 से 3 दफा ये खिला दो, लौंग रख लो तो उसे पीस लो, तो ये बहुत ही अच्छी रेमेडी तैयार होगी। आप यकीन करें कि हर साल मैं ये बना के रख लेती हूँ, छोटे बड़े सबको देती हूँ। 2 साल से जो बच्चे होते हैं ना, 1.5 से 2 साल के बच्चों से शुरू करते हैं तो उन्हें देते हैं। अगर छोटे बच्चे हैं ना, उन्हें जरा सा हल्का सा उंगली से चिटाना है, जैसे मैंने इसका मजून तैयार करना है, वो मैं आखिर में बताऊंगी कि कैसे करना है।
अब ये लौंग गीले हैं इस वक्त, तो मैं ये इसे धूप में रखूंगी। धूप में एक दिन इसे लग जाएगा, काफी ये वो हो जाते हैं, जैसे कि लचक वाले नहीं, टूटते नहीं है, इस तरह के हो चुके हैं। जब ये क्रिस्पी होंगे तो ये तब पिसे जाएंगे। तो ये मैं रख रही हूँ धूप में, और सेब काट के, इससे गला खराब है, मेरा भी आजकल गला खराब था, तो मैं आधा मैं खाऊंगी, आधा घर में दूसरे बंदे को दूंगी। जिसका गला खराब है आप भी ऐसे करेंगे, एक प्लीज पूरा भी ये सेब खाएं। ये मैंने इसे धूप में रखा था, अब ये ड्राई हो चुके हैं, देखने में भी लग रहे हैं कि ड्राई हो चुके हैं। और 1 टेबल स्पून मैंने काली मिर्च ली है। काली मिर्च के भी बहुत से बेनिफिट हैं। इसके ये है कि इसका गले में खराशी है, गला खराब है, तो ये गला साफ करती है। काली मिर्चें हाजमे के लिए भी अच्छी हैं। तो ये दोनों मिला के मैंने पीस लेने, पाउडर तैयार करना है। पाउडर ये मैं इसका पाउडर तैयार कर चुकी हूँ, अच्छा सा ये पाउडर पिस चुका है। इससे ज्यादा लौंग भी होंगे तो आप इसे सेव करके रख लेंगे ना ड्राई को, तो किसी और को जरूरत हो, किसी को चाहिए हो तो आप उसे भी दें। मैं भी ऐसा करती हूँ, देखती हूँ कोई ऐसा मरीज है तो मैं जरूर उसे अपनी ये बनाई हुई रेमेडी अक्सर मैं बना के रखती हूँ, तो मैं शेयर करती हूँ, सबको देती हूँ। और ये शहद मैंने लिया है आधा कप शहद में ये मैं 1 टीस्पून लेवल करके इसमें मैंने शामिल करना है। ये मजून तैयार हो जाएगा हमारा, कि जब जैसे ही गला खराब हो रहा है, छींकें आ रही हैं, जुकाम है, तो इसके मैं बताती हूँ मिकदार कि इसमें कितनी देनी है। इसे मैं अच्छा सा मिक्स करना है मैंने। ये अभी भी इसके लम्स नजर आ रहे हैं ना, तो मैं इसे और अच्छा सा इसे हैंड के अच्छा सा करना है। और जब इसे इस्तेमाल करना है ना, तब चम्मच से आप इस तरह से मिक्स करके फिर आप करना, ताकि इसमें जो नीचे बैठ जाते हैं ना, जो मैंने पाउडर इसमें डाला है, तो वो मिक्स करना जरूरी है, ताकि इसका सारा फ्लेवर हमें मिले। ये मैं जो दिखा रही हूँ ना, ये जैसे जुकाम गला खराब है ना, जब बोलने में खड़ खड़ की आवाजें आती हैं, खांसी पड़ी हुई है, तो ये जो तैयार हो चुका है ना इसका मजून, वो ये जो दिखा रही है, ये छोटे बच्चे के लिए, जो 2 साल से छोटे बच्चे हैं, 1.5 से 2 साल के बच्चों से लेके बड़ों तक फिर आप ये खिला सकते हैं। ये छोटे बच्चों के लिए थोड़ा सा टीस्पून के नोक में जो शहद आएगा वो चटाते हैं थोड़ी थोड़ी देर में। और ये है जो, अगर आप इस तरह नहीं करना चाह रहे तो ये आप इस तरह नहीं, 1 पिंच इसका पाउडर और 1 टेबल स्पून इसमें शहद डालो और मिक्स करके रख लो पूरे दिन के लिए, और थोड़ा थोड़ा चटाते रहो, छोटे बच्चों को, बड़ों को। अगर आपने मेरी तरह ये जैसे आधा कप मैंने इसमें शहद मिलाया नहीं करना, तो आप इस तरह कर लो, 1 चुटकी लिया, शहद डाला और सारे दिन में वो चटाते रहे, खुद भी चाटते रहे। जिसका गला खराब है, बोलने में मुश्किल है, आवाज साफ नहीं आ रही, उसके लिए भी है। और ये जो जैसे बीपी लो है, तो उसमें 1 टीस्पून लेवल करके आप पानी में मिक्स करके ना, नीम गर्म पानी में, तो वो पी लें, तो उसमें भी बीपी लो से ही होता है। इसमें इतना इसमें असर है, बहुत ही ये अच्छी रेमेडी है। ये जो मजून बन चुका है, ये भी आप इस तरह बना के रखोगे तो ज्यादा फायदा है। ये फौरन निकाला थोड़ा सा और लिया, क्योंकि मौसम ही ऐसा है कि हर एक दूसरे बंदे का गला खराब है, जुकाम है, रेशा है, खांसी है, सांस में तकलीफ है, सांस नहीं लिया जा रहा, तो आप ये जरूर बना के अपने घर में रख लें। हर घर की जरूरत है, ये जो मजून तैयार हो चुकी है, जरूर ट्राई करना है, क्योंकि मैं ये ट्राई करती रहती हूँ कई सालों से। और जिससे भी मैंने दिया है ना, ये मेरे पास पाउडर पड़ा होता है कभी शहद, तो मैं ये देती हूँ, शेयर करती हूँ अपने पड़ोसियों के साथ, या जो मेरे जो रिलेटिव हैं, बहन भाई, किसी को भी जरूरत हो ना, तो मैं फौरन बना भी होता है और बना के भी दे देती हूँ कि चलो इसको फायदा हो जल्दी जल्दी। आप भी इस तरह करो। ये काफी सारा पाउडर है जो बच गए, इसे अच्छा सा सेव करके आप अपने पास रख लें, फ्रिज में रख लें, जहाँ रख लें कुछ नहीं होगा इसे। और ये पूरी सर्दियाँ आपके काम आने वाला है, एक दफा तैयार कर लेंगे तो आपको पूरे ये सर्दियों का सीजन है ना, ये अच्छा निकल जाएगा, कि कोई बाहर से दवाइयाँ सिरप जैसे लेते हैं उसकी जरूरत ही नहीं पड़ेगी। ये इतनी अच्छी रेमेडी है। आज कोई ना कोई मैंने सोचा है कि मैं आपके साथ अपने पेज पे कोई ना कोई रेमेडी जरूर शेयर किया करूंगी, और आप उससे फायदा उठाएं, जरूर बनाया करें। जो भी बताऊं जरूर ट्राई करना है, क्योंकि ये फजूल में नहीं, बहुत ही अच्छी फायदेमंद मजून बन चुकी है। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक देना मत भूलिएगा, और नए देखने वाले जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो चैनल को प्लीज प्लीज सब्सक्राइब करें, और साथ में बेल है उसे जरूर प्रेस किया करें, उसी से ही नोटिफिकेशन मिलता है। और मेरी बहुत अच्छी अच्छी रेमेडी के साथ रेसिपी में देती हूँ, वो भी बहुत अच्छी अच्छी रेसिपीज आपको मिलेंगी। इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी मेरा पेज, आप उधर भी मुझे फॉलो कर सकते हो। और फेसबुक पर प्लीज प्लीज लाइक और शेयर जरूर किया करें। और अगली रेसिपी तक के लिए मुझे दें इजाजत। अल्लाह हाफिज।